जब कुछ जल्दी और टेस्टी खाने का मन हो तब ये सिंपल सा मसाला एग विथ राइस परफेक्ट लगता है। ना ज़्यादा मेहनत, ना ज़्यादा फैंसी तैयारी, बस फुल टेस्टी और कंफर्टिंग मील। इसके लिए सबसे पहले 3 से 4 लहसुन की कली, थोड़ा सा साबुत जीरा और सूखे लाल मिर्च का पाउडर को दरदरा कूट कर पीस लेंगे। अब एक प्लेट में 2 से 3 अंडे फोड़ लेंगे। इसके ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज, ब्लैक पेपर पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से फेंट लेंगे। अब एक पैन में ऑयल गर्म करके उसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और करी पत्ता डालकर हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। फिर डालेंगे हमारा कुटा हुआ लहसुनी मसाला, साथ ही थोड़ी सी हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। सब कुछ अच्छे से भूनेंगे जब तक मसालों से अच्छी खुशबू ना आने लगे। अब इसमें फेंटे हुए अंडे डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर 5 से 6 मिनट उलट पलट करके अच्छे से पका लेंगे। और बस हमारा सिंपल सा कंफर्टिंग और टेस्टी लहसुनी अंडा रेडी है। गर्मा गर्म राइस के साथ इसका टेस्ट और भी ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है।